નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ છે હિન્દી જે સત્ર એકની અંદર આવે છે જેનું નામ છે ગિનતી એકાવન છે સો આ પાઠના સ્વધ્ય પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડીયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી મારા આગળના નવા વિડીયો પણ આપને મળતા રહે તેમજ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડી એપથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલમાં ઇન્સ્ટોલ કરો જો તમે શરૂ કરશો તો તમને આ પ્રકારે જોવા મળશે જેમાં સ્વ અધ્યયન પોથીની અંદર ધોરણ બતાવશે ધોરણ પસંદ કરશો એટલે વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે પાઠનું નામ બતાવશે જેમાં તમે વિડિયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડિયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડિયો અને પીડીએફ બંને જોઈ શકશો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ પાઠ 4 ગિનતી 51 સે 100 प्रश्न एक है अंकों और शब्दों की सही जोड़ मिलाकर लिखिए तो चलिए हम यहां पर अंकों और शब्दों की सही जोड़ मिलाकर लिखते हैं जिसमें पहला होगा इकसठ दूसरा पचासी इकहत्तर नब्बे इक्यासी तिरानबे छियासठ उन्नासी पचपन तिरपन साठ अट्ठावन निन्यानबे सत्तर और नवासी इस प्रकार दोनों में से हम अंकों में और शब्दों में गिनती लिख देंगे प्रश्न एक बह सही जोड़ मिलाइए तो चलिए सही जोड़ हमें मिला नहीं है जिसमें पचहत्तर के सामने हम छह लिखेंगे पैसठ के सामने हम सात लिखेंगे उनसठ के सामने हम पांच लिखेंगे बानवे के सामने हम दो लिखेंगे छिहत्तर के सामने हम तीन लिखेंगे सड़सठ के सामने हम एक लिखेंगे और अट्ठासी के सामने हम चार लिखेंगे तो इस प्रकार से हमारी सही जोड़ हो जाएगी अगला उल्टी गिनती लिखिए तो यहां पर हमें जो दिया गया है उनकी हमें उल्टी गिनती लिखनी है तो चलिए किस प्रकार होगी देखिए यहां पर है नब्बे तो उसके बाद हम लिखेंगे नवासी अट्ठासी सतासी छियासी पचासी चौरासी तिरासी बयासी और इक्यासी इसी प्रकार आगे की गिनती है वह भी हम ऐसे लिखेंगे सत्तर उनहत्तर अड़सठ सड़सठ छियासठ पैंसठ चौसठ तिरसठ बासठ और इकसठ इस प्रकार हमारी गिनती उल्टी पूरी हो जाएगी प्रश्न तीन सही विकल्प चुनकर सही का निशान कीजिए पहला छियासठ के बाद आने वाला अंक तो छियासठ के बाद आएगा सड़सठ दूसरा इकहत्तर से पहले आने वाला अंक तो इकहत्तर से पहले आएगा सत्तर में से सबसे छोटा अंक कौन सा है तो सबसे छोटा अंक होगा छप्पन चौथा इनमें से सबसे इन सब पहले आने, वा आने वाला अंक कौन सा है तो पहले आने वाला अंक होगा साठ पांचवा इनमें से दूसरे स्थान में कौन सा अंक आएगा तो दूसरे स्थान पर आएगा अड़सठ जबकि पहले स्थान पर आएगा अट्ठावन प्रश्न चार इक्यावन से सौ तक गिनती जोड़ते हुए क्रमशः अंकों को जोड़कर चित्र बनाइए और रंग भरिए तो यहाँ पर जो चित्र के हमें गिनती दी गई है उस गिनती के आधार पर हमें चित्र बनाना है और उस चित्र में आपको अपना मनपसंद रंग भरना है यहाँ पर हमने उसे जोड़ दिया है आपको यह इस प्रकार जोड़ के उसमें रंग भरना है पांचवा प्रश्न क्रमशः अंकों में लिखते हुए गिनती पूर्ण कीजिए तो यहाँ पर जो रिक्त स्थान हमें दिए गए हैं उन रिक्त स्थानों में हमें संख्या लिखनी है तो आप देख सकते हैं यहां पर हमने जो रिक्त स्थान थे उन सभी स्थानों पे यह संख्याएं लिख दी है प्रश्न छे निम्नलिखित चित्र के नीचे उनके नाम लिखिए जिसमें पहला चित्र है तकिया दूसरा चित्र है कंघी तीसरा चारपाई चौथा अलमारी पांचवा घड़ी छठा खल सातवा खपरेल आठवा घर प्रश्न सात कौष्टक में दिए गए सर्वनाम शब्दों को चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए पहला मैं गांव जाना चाहता हूं दूसरा तेरे खाने में कुछ गिर गया तीसरा आप कहते हैं तो ठीक ही होगा चौथा देखो तो कौन गया पांचवा वह पढ़ने में बहुत कमजोर है प्रश्न आठ निम्नांकित संकेतों को पहचान कर नाम लिखिए जिसमें पहला संकेत माइलस्टोन, दूसरा संकेत है खतरा तीसरा संकेत है आगे बम्प है और चौथा संकेत रेलवे फाटक का हमें दिया गया है तो इस प्रकार हम संकेतों को पहचान कर उसके नाम लिखेंगे इतना जानिए रोजमर्रा के व्यवहार में प्रयुक्त होने वाले हिंदी शब्दों की सूची बनाकर बातचीत में उन शब्दों का उपयोग कीजिए और अन्य संकेतों के चित्र इकट्ठे कीजिए और उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर कक्षा में बताइए तो विद्यार्थी मित्रों अपडो पाठ चार गिनती न स्व अध्ययन पोथी प्रश्नों जवाबों पूरा थे આગળના પાઠના સ્વધ્ય પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો જોવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી મારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટી એકથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપને ધોરણ છ તમામ વિષયના સ્વાધ્ય સોલ્યુશન પોથી સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફો મળી રહેશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈપણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફઓ जा हो तो आशा राखो अमारी एप्लिकेशन आप गम से जरूर डाउनलॉड करजो फरी मूँ अपने नवा विड त्या आज